हाँ जी, इस वीडियो में हम बताएंगे कि अगर आपकी गाड़ी में स्टीयरिंग मोड़ने से कड़कड़ आवाज़ आती है तो क्या चीज़ की प्रॉब्लम होती है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए, दिखाएंगे आपको कि क्या चीज़ की प्रॉब्लम के कारण कौन सा पार्ट ख़राब होता है जिसके कारण हमारी गाड़ी स्टीयरिंग मोड़ते टाइम कड़कड़ आवाज़ आती है और गड्ढों में खड़खड़ आवाज़ आती है जैसे। तो अभी हम इसका खोलते हैं टायर, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे क्या चीज़ इसकी कड़कड़ आवाज़ करती है और क्या सस्पेंशन का खड़खड़ आती है। दो आवाज़ें हैं, दो टाइप की आवाज़ें मैंने बोली है, एक कड़कड़ की जो स्टीयरिंग मोड़ते टाइम आती है और एक जो गड्ढों में खड़खड़ आवाज़ आती है। तो सबसे पहले हम इसका चेक करते हैं एक्सल, जो कि स्टीयरिंग मोड़ने पे आवाज़ करता है। ये देखिए इसका बूट फटा हुआ एक्सल का जो रबड़ होती है, देख सकते हो ब्लैक वाली रबड़ है इसमें लगी हुई। इसका रबड़ कट गया है जिसके कारण इसका ग्रीस निकल गया है और ये आवाज़ करने लग गया है। इसके अंदर बैरिंग होता है, बैरिंग ग्रीस से निकलने के कारण आवाज़ करता है कड़कड़। तो यही हमारी गाड़ी में गाड़ी मोड़ते टाइम आवाज़ करता है। तो इसको हम रिप्लेस करेंगे। एक्सेल इसका नाम है, जो कि गियर से अटैच होता है, यही हमारी गाड़ी को आगे रनिंग करता है। और ये देखिए टायर में भी इसके इतनी ज़्यादा प्ले है जो कि इसका सस्पेंशन आर्म होती है, जो चिमटा ही बोल सकते हैं हम इसको, इसकी गोली ख़राब हो गई है जिसके कारण इसकी ये आवाज़ आ रही है। गोली आर्म एंड स्टीयरिंग एंड दो चीज़ें इसमें ख़राब हैं, तो हम ये दोनों चीज़ें चेंज करेंगे। और ये आ गया हमारा नया ब्रांड न्यू एक्सेल। और इसके स्टीयरिंग एंड भी हम रिप्लेस करेंगे जिसके कारण ये खड़खड़ आवाज़ आ रही है। खड़खड़ खड़खड़ की मैंने बताया था आपको, जो कि गड्ढों में आवाज़ आती है खड़खड़ की। और ये स्टीयरिंग कभी भी गड्ढों में आवाज़ नहीं करेगा, ये सिर्फ करता है मोड़ते टाइम, जब हम गाड़ी कटिंग करते हैं तब आवाज़ करता है। तो ये ब्रांड न्यू हमारा एक्सेल है ABS वाला। तो एक्सेल डालेंगे, उसके बाद हम इसका स्टीयरिंग एंड बॉल जॉइंट डालेंगे, गाड़ी हमारी फिर ओके हो जाएगी। और ये आगे हमने गाड़ी का चेक किया था तो रेडिएटर भी लीक था, तो हम रेडिएटर भी इसका खोल रहे हैं। ये हमने खोल दिया इसका बम्पर। रेडिएटर खोलने के लिए बम्पर उतारना पड़ता है और आगे से कंडेंसर वगैरह भी डिस्कनेक्ट करना पड़ता है, पर हम गैस नहीं इसकी निकाल लेंगे, गैस हमारी इसमें रहेगी, बट हम इसको कंडेंसर को डिस्कनेक्ट करेंगे ओनली रेडिएटर से। फैन असेंबली भी हमें डिस्कनेक्ट करनी पड़ेगी। ये देखिए यहाँ किनारे से इसका कूलेंट लीक कर रहा है जिसके कारण ये गाड़ी ओवरहीट भी होती थी और AC चलते चलते बंद करता। अगर आपकी भी गाड़ी में जैसे AC कभी गर्म हवा देता कभी ठंडी, तो आप भी अपनी गाड़ी का कूलेंट चेक कर लें एंड रेडिएटर को चेक कर लें कि जिसमें जंग तो नहीं लगी हुई है। अगर जंग लगी हुई है रेडिएटर में तो रेडिएटर को सर्विस करवा लें, रेडिएटर की क्लीनिंग होती है तो वो साफ़ करवा लें। क्लीनिंग करवाने के बाद आप रेडिएटर में कूलेंट डलवाएं। अगर आपकी रेडिएटर में जंग लगा हुआ है तो कूलेंट को मत डलवाएं, क्योंकि कूलेंट उस टाइम पे काम नहीं करेगा। सबसे पहले आपको सफाई करवानी पड़ेगी, उसके बाद कूलेंट काम करता है। तो हम इसका भी रेडिएटर रिपेयर करेंगे। एक ये छोटी सी आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।